तो जुनेद भाई कैसे हो? बढ़िया भाई साहब, आप बताइए आप कैसे हैं? बिल्कुल बढ़िया जी। सबसे पहले अपनी कंपनी का नाम और एड्रेस बताइए। मेरी कंपनी का नाम जेके इंटरप्राइजेज है। ये लोनी 2 नंबर सोफ्टा रोड, नाइपरा बिजली घर के ठीक सामने। जी, आप किस किस चीज में डील करते हो? हम जो डील करते हैं वो मोबाइल चार्जर के ओल्ड पीसीबी होते हैं, रिफ्रेश पीसीबी। जी, यानी कि जितने भी चार्जर होते हैं उसकी जो पुरानी चिप होती है, पुरानी बोर्ड होता है, उसमें डील करते हो? जी जी बिल्कुल। जी जी। कौन कौन से चार्जर रहेंगे? यानी कि इसमें सभी तरीके के ब्रांड हम प्रोवाइड करा देते हैं। ओप्पो, वीवो, एमआई, लेनोवा, यानी कि जितने भी ब्रांड होते हैं, जितने भी ब्रांड है सब हमारे पास में हम प्रोवाइड करा देते हैं। जी। और बाकी जो केबल होते हैं, कैबिनेट होता है, वो भी प्रोवाइड करा दोगे? वो भी हम सब प्रोवाइड करवा देते हैं। ये देखिए, ये कैबिनेट है हमारे पास में, ये जियो की कैबिनेट है जी। इसमें ये आरडी का आता है, तुम्हारा पीसीबी इसमें लग जाता है जी जी। और बाकी हम जो है इसमें तुम्हारा ये जो वायर होती है, हम ये वायर भी सब प्रोवाइड करवा देते हैं जी जी। चुंटी लगती है, ये भी हम प्रोवाइड सारी के सारी जी। और आज की वीडियो में यानी कि पूरा प्रोसेस दिखाने वाले हो कि किस तरीके से काम होता है, कैसे क्या काम होता है, किस तरीके से काम करते हो? जी बिल्कुल, हम सारा प्रोसेस आपको यहाँ दिखाने वाले हैं जी। ये देखो, सबसे पहले जो हमारे पास में इस तरीके से चार्जर आते हैं, ये हम इन्हें अलग अलग तोड़ लेते हैं। इनके सर्किट जो पीसीबी होती है, इसमें सभी तरीके की कंपनी के पीसीबी होते हैं, वो हम इनमें से अलग निकाल लेते हैं। अलग निकालने के बाद में ये जाता है टेस्टिंग के लिए। अच्छा। से आगे जो है ये माल टेस्टिंग लगता है हमारा। पर ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये मीटर बिल्कुल सब कुछ दिखा देता है, कितने वोल्टेज कितने एम्पेयर दिखा रहा है। अच्छा, ये देखिए जी जी। यानी कि चेक कर रहे हो कि भाई ये खराब है क्या ठीक है, ये सब कुछ दिखा देता है। यहाँ पर जो खराब पीस होता है वो हम यहीं पर निकाल देते हैं। ताकि आगे किसी को कोई दिक्कत ना आए। यहाँ से बिल्कुल एक एक पीस चेक करके ओके पीस जाएगा जी। यानी कि एक एक पीस चेक कर रहे हो कि ये खराब है। ये कौन से वाले रहने वाले, खराब रहने वाले, सही रहने वाले? ये सही रहने वाले, ये सही रहने वाले। और जहाँ पे आवाज आ रही है नीचे डाल देते हैं जी। जिसमें आवाज आ रही है उसका मतलब क्या? जो आवाज आ रही है उसका मतलब ये है कि ये प्लस माइनस जो है वो उल्टा कर देते हैं। उसे सही करने पर ये ओके दिखा देता है जी जी जी। यानी खराब है वो कैसे पता चलेगा? खराब जो है वो मीटर बता देता है। ये अच्छा। लोड नहीं लेता मीटर। अच्छा। 0 दिखाता है। यहाँ पर अभी देख रहे हो, ये अभी 0 है। ये 0 होएगा तो ये अब ये 40 नहीं करेगा। अच्छा, अब ये देखो, ये 3 वोल्ट दिखा रहा है, 3 वोल्ट दिखा रहा है, 4 वोल्ट दिखा रहा है, तो इसका मतलब ये सही है, ये ठीक है। हाँ। और जिसमें कुछ नहीं दिखाएगा वो खराब है जी। उसे हम नीचे डाल देते हैं, कचरे में फेंक देते हैं जी जी। अब जैसे ये दिखा रहा, तो इसका मतलब क्या है? यानी कि 0.8 है, 0.17, ये जो है ये इतना दिखा रहा है 0.17, तो ये खराब पीसीबी है, इसे हम नीचे डाल देते हैं, ये अच्छा। कचरे में चला जाता है। यानी कि जो 3 है, 4 है, यानी कि वो ठीक है, और जो 0 से नीचे है वो खराब है। हाँ जी। और सेकंड ये बाद में ये आ जाता है जो पार्टी, जैसे इसमें एलईडी नहीं लगी हुई, बल्ब वाले चार्जर बनाते हैं जो इसमें एलईडी ये अलग से लगवा लेते हैं जी जी। जो एलईडी लगवाता है ये अलग से एलईडी लगवा लेते हैं जी। जो नहीं लगवाता वो बिना एलईडी के भी चल जाता है हमारे। अच्छा। ये पार्टी के अपने ऊपर बात है कि एलईडी वो लगवाते हैं कि नहीं लगवाते। अच्छा, तो यानी कई पार्टी, यानी कि आप पार्टी का माल भी तैयार करते हो? हाँ बिल्कुल, हम पार्टी का माल तैयार करते हैं। ये हमारे पास में चार्जर है। अच्छा। ये हम पार्टी के नाम से पार्टी को बना के देते हैं। ये पैकिंग अपनी खुद करते हैं हम, जो है लेबर रेट पे से हम बना कर देते हैं पार्टी। अच्छा, आप यानी कि चिप भी देते हो और उसको यानी कि लाइट वाइट लगा के और उस कैबिनेट में और केबल लगा के सब कुछ तैयार करके भी दे देते हो? हम बिल्कुल मैन्युफैक्चरिंग करके दे देते हैं। पार्टी बहुत से कहते हैं कि हमें अपने नाम से हमें बना के दे दो चार्जर। जी जी, वो भी कर देते हो? बहुत काम रहता है, पार्टी के पास में ऑर्डर ज़्यादा होते हैं तो वो इतना मैन्युफैक्चरिंग नहीं करवा पाते, तो वो हमारे पास से यहाँ तैयार करवा लेते हैं माल और ट्रांसपोर्ट के जरिए मंगा लेते हैं। जी जी। तो यानी कि वहाँ से सबसे पहले यानी कि टूटा, उसके बाद यहाँ पे चेक हुआ, उसके बाद यहाँ पे अगर लाइट नहीं है, यानी कि ये बल्ब नहीं लगे चार्जर में, पीस में लाइट नहीं लगी हुई है, उस पीस में हम ये लाइट लगा देते हैं। लाइट लगा देते हैं। और उसके बाद फिर कैबिनेट 50% इसमें पीसीबी ऐसा आता है जिसमें एलईडी पहले से लगी रहती है। अच्छा, उसके बाद फिर ये कैबिनेट में जॉइंट करके ये इस तरीके से ये लीड आती है अलग से, वायर जिसे कहते हैं हम, ये मोल्ड होती है कैबिनेट, ये अलग अलग आती है, इसे हम यहाँ पर जो है ना फिटिंग कर देते हैं। जी जी। और ये सारा का सारा माल आप पीछे देख सकते हो। ये पीछे वाला कैसा माल रहने वाला है? ये माल टेस्टिंग के लिए यहाँ पर रखा हुआ है। ये माल सारा टेस्टिंग लगेगा यहाँ पर। अच्छा, ये सारा का सारा टेस्ट होने वाला है। हाँ। यानी कि चेक होएगा अभी चेक होगा जी जी। ये सारे के सारे अलग अलग पीसीबी रहने वाली है, अलग अलग चार्जर की वाले जो होते हैं एडेप्टर जी, एसी में लगते हैं, सेट टॉप बॉक्स में लगते हैं। अच्छा, वो भी इसमें आते हैं जी। ये 12 वोल्ट के होते हैं, ये उनमें लगते हैं 12 वोल्ट, 5 वोल्ट, 9 वोल्ट, 8 वोल्ट, इसमें कई तरीके के पीसीबी इसमें आते हैं जी, जो कि हमारे पास में हम सब प्रोवाइड करवा देते हैं।
यानी कि उनके भी पीसीबी प्रोवाइड करवा दोगे? जी बिल्कुल। जी चार्जर के साथ साथ। उसके बाद में 24 वोल्ट के आते हैं, 19 वोल्ट के आते हैं, वो सब हम आपको दिखा देते हैं। जी ये 24 वोल्ट की डब्बी आती है। अच्छा। इस तरीके से भी साबुत लेना चाहे तो साबुत ये किसका, लैपटॉप का अडेप्टर रहने वाला, किस चीज़ का? ये SMPS के होते हैं जी। SMPS के, जी ठीक है। लैपटॉप के भी होते हैं, 19 वोल्ट का होता है, वो लैपटॉप चार्ज करता है। यानी कि जितनी भी पीसीबी होती है सारी की सारी अपने पास मिलने वाली है। हाँ, हर तरीके के पीसीबी हम यहाँ प्रोवाइड करवा देते हैं, हर तरीके के पीसीबी, चाहे वो किसी भी चीज़ से हो। ये USB चार्जर हमारे पास में आता है इस तरीके से। जी जी जी। कोई इस तरीके से लेना चाहे तो हम इसे साफ करके बफिंग करके जो होता है नए जैसा हो जाता है बिल्कुल माल, हम इस तरीके से भी दे देते हैं माल। अच्छा, इस तरीके से भी दे दे तो नए करके। जी मैं आपको कुछ पीसीबी के रेट आपको बता देता हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस किस रेट में हमारे पास में पीसीबी है। जी। सबसे पहले आ जाता है 3 रुपए का पीसीबी, इसे हम डीसी पीसीबी कहते हैं, जो बैटरी से आजकल देखते होंगे आप, चार्जर तैयार चार्जिंग होता है तो ये इस तरीके से बनते हैं डीसी चार्जर। अच्छा, इस तरीके से ये पीसीबी लगे होते हैं। अच्छा, ये पीसी लगे होते हैं। जी जी। इसमें कई तरीके 3 रुपए से स्टार्ट रहने वाला है। ये 3 रुपए से स्टार्ट है जी, 3 रुपए से। जी। एसी चार्जर के लिए हमारे पास में 3 रुपए के ये पीसीबी आ जाते हैं, चाइना के पीसीबी। अच्छा, ये चाइना में गारंटी। अच्छा, ये जो बेचते हैं चार्जर। अच्छा, जो नॉन गारंटी कह के बेचते हैं वो वाली पीसीबी रहने वाले 3 रुपए में। 3 रुपए की पीसीबी है। जी जी सारा। यानी कि आज तक इस तरह की वीडियो किसी ने बनाई नहीं होगी। नहीं, बिल्कुल किसी ने नहीं बनाया इस तरीके की वीडियो। जी जी। यानी कि पीसीबी की कोई ना के बराबर ही बनाता है और शायद पहली वीडियो रहने वाली है। जी। आगे दिखाइए, क्या 3 रुपए से आगे? 3 रुपए से आगे हमारे पास में आ जाती है 4 रुपए की पीसीबी आती है हमारे पास में, लूसी पीसीबी कहते हैं। लूसी पीसीबी। इसका साइज बड़ा होता है, ये डबल ट्रांजिस्टर में होता है हमारे पास। अच्छा, डबल ट्रांजिस्टर में। जी। यानी कि इसका अम्पेयर होता होगा ना, यानी कि 3 अम्पेयर की, 2 अम्पेयर। 500 मिली एम्पेयर होता है, 5 वोल्ट होता है, 500 मिली एम्पेयर ये देता है। अच्छा, जो छोटे मोबाइल होता है उनके चार्जर होते हैं ये? छोटे मोबाइल चार्जर होते हैं, इस तरीके के चार्जर होते हैं। अच्छा, इस तरीके के चार्जर होते हैं छोटे मोबाइलों के, जो कि 3 रुपए 4 रुपए में रहने वाले हैं। जी। उनकी पीसीबी 3 और 4 रुपए की। अगर नए की बात करें तो कितने की आती होगी नई पीसीबी? ये नई पीसीबी हम अगर ये आपको 4 रुपए में प्रोवाइड करवा रहे हैं तो ये 8 से 9 रुपए के बीच में नई पीसीबी आपको मिलेगी। अच्छा, यानी कि सीधा डबल का मार्जिन है। जी जी। यानी कि पुरानी पीसीबी है पर नए का काम करेगी और नए में आप बना के बेच सकते हो। हाँ, काम बिल्कुल नए जैसा करेगी, नए से बढ़िया ही कह सकते हो कि बढ़िया करेगी, क्योंकि हमारे पास में बहुत से सर्किट आ जाते हैं, कंपनी के सर्किट हैं। जी। हमारे पास में कंपनी के सर्किट भी होते हैं, उसमें कंपनी का सर्किट रिजल्ट जो होता है बहुत ही बढ़िया उसका रिजल्ट होता है। आप 1 साल की गारंटी तक आप इसे लगा के बेच सकते हैं। और रेट की बात करें तो आपको बिल्कुल आधे से भी कम में आपको ये प्राइस यहाँ पर आपको मिलने वाला है। अच्छा, तो यानी कि जैसे कोई कंपनी का, जैसे ये क्या रेट रहने वाला है? ये आपको 2 एम्पेयर ये पीसीबी है, ये आपको 22 रुपए में मिलेगा। 22 रुपए में, दिखाना एक बार। और इसमें शायद यानी कि 2 चार्जर लगा सकते हैं। जी बिल्कुल, 2 केबल इसमें लग सकते हैं। 2 केबल लग सकते हैं और 22 रुपए। जी जी जी। और यानी कि अगर मार्केट में यानी कि जो नए की बात करें तो 44 रुपए, 45 रुपए, 50 रुपए। 40 रुपए, कम से कम 45 रुपए तक के आपको ये मार्केट में मिलेगा। अच्छा, सीधा आपके पास आधे में मिलने वाला है। बिल्कुल। और जो कि पुराना है और टेस्टेड है, यानी कि सारा चेक करके देंगे। बिल्कुल जी। और 1 साल की गारंटी दे के बेच सकते हैं। इस तरीके से MI के ओरिजिनल पीसीबी होते हैं हमारे पास में। अच्छा, MI के ओरिजिनल पीसीबी। इसमें ज्यादा इसकी लाइफ ज्यादा रहती है इसकी। अच्छा, तो जुनेद भाई ये खराब होते हैं क्या, कैसे, क्या, कहाँ से आता है ये माल? देखिए, मैं आपको बता दूं, बहुत से लोगों के दिमाग में ये आता है कि ये तो रिप्लेस वाले माल होता है, यानी खराब माल है, यानी कि माल होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं आपको बता दूं, 50% चार्जर जो होता है वो लीड की वजह से, जैक की वजह से खराब होता है। अच्छा। तो वही उसमें से हम सर्किट, ओके सर्किट पीसीबी जो होते हैं वो हम निकाल लेते हैं। जो खराब होते हैं इसमें थोड़ी सी भी दिक्कत होती है तो हम वो कचरे में डाल के उसे हम बेच देते हैं। हम सिर्फ आगे वही सर्किट पहुंचाते हैं जो बिल्कुल ओके है, चलने वाला पीसीबी। जी जी। यानी कि जो चार्जर होते हैं, जैसे MI का हो गया, ओप्पो का हो गया, कोई सी भी कंपनी हो गई, उसके जो चार्जर होते हैं वो 1 साल की, 6 महीने की जो गारंटी दे के बेचते हैं, वो जो खराब हो जाता है, नहीं कई लोग आते हैं कि भाई ये खराब हो गया, वो खराब नहीं होता, यानी कि उसकी केबल खराब होती है या फिर केबल की वजह से वो जो होता है वो रिजेक्ट कर देते हैं। जी जी। ये चार्जर खराब, और लोग सोचते हैं वो खराब हो रखा खराब है, हो पर रियल में वो ठीक होता है, उसकी केबल खराब हो रखी होती है। जी। तो जो उसके पीसीबी है वो ये होते हैं जी, जो कि सारा ठीक रहता है, यानी कि सारा सही माल होता है, पर लोगों को लगता है खराब है। जी।
थोड़ा सा एक आधो का और रेट बताइए कि किस किस का क्या क्या रेट रहने वाला है। ये आ जाते हैं इसे, ये सैमसंग बर्फी से कहते हैं। अच्छा, सैमसंग बर्फी। ओरिजिनल सैमसंग का होता है, 5 वोल्ट 800 मिली एम्पेयर ये देता है। अच्छा, 5 वोल्ट का रहने वाला। 5 वोल्ट का ही रहने वाला है, 800 मिली एम्पेयर देता है। अच्छा, तो कितने का रहने वाला है? इसका रेट रहने वाला है 8 रुपए। 8 रुपए, यानी कि वो ये कोई 3 रुपए, कोई 4 रुपए, कोई 8 रुपए, कोई 10, कोई 20, कोई 50, कोई 22 रुपए। बाकी यानी कि अपने पास सारी रेंज रहने वाली है 3 रुपए से 60 रुपए तक की रेंज। जी बिल्कुल, सारी रेंज हमारे पास में रहने वाली है। जी जी, और सारा टेस्टेड रहने वाला है। सारा एक पीस टेस्टेड रहने वाला है। जी जी, और बाकी आप देख सकते हो इतने सारे यानी कि सारे पीसीबी रहने वाले हैं जो कि चेक करके यहाँ पे रखे हुए हैं। और शायद ये कंपनी का यानी कि माल तैयार कर रखा आपने। जी बिल्कुल, ये माल तैयार करवा के रखवा रखा है। ये ट्रांसपोर्ट के जरिए पार्सल लगने वाले हैं। ये लखनऊ का पार्सल है, बेंगलोर जाएगा पार्सल एक। अच्छा, लखनऊ का माल है और बेंगलोर जाएगा। बेंगलोर जाएगा, लखनऊ का है। और तुम्हारा ये एक हरियाणा का पार्सल है। अच्छा, ये हरियाणा का रहने वाला है। जी जी, ये पीसीबी का। जी अच्छा, कोई ये हरियाणा का है, वो बेंगलोर और लखनऊ का रहने वाला है। जी, हमारे पास से सारा जो है आउट ऑफ स्टेट हम काम करते हैं। हमारे से ऑल इंडिया कहीं भी आप माल मंगा सकते हो। ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी सुविधा हमारे पास सब है। जी जी, और यानी कि आप देख भी सकते हो यानी कि यहाँ पे केबल वगैरह और ये जो चिमटी वगैरह होती है सारी की सारी, और ये जो किट वगैरह होती है सारी की सारी प्रोवाइड करवा दोगे। बिल्कुल, हम सब प्रोवाइड करवा देंगे। जी, तो अपना मिनिमम ऑर्डर कितना रहने वाला है? मिनिमम ऑर्डर जो रहेगा हमारे पास में वो 1000 पीस का रहेगा। 1000 पीस। तो 1000 पीस के अमाउंट की बात करें तो कितने तक का माल यानी कि? अब ये आपके ऊपर में है कि आप कौन सा क्वालिटी का हमारे से पीस खरीदते हैं। अच्छा। आप 3 रुपए वाला खरीदेंगे तो उसका अमाउंट 3000 रुपए बनता है। 8 वाला लेंगे तो 8000 रुपए बनता है। अच्छा, यानी कि कौन सी क्वालिटी का कौन से चार्जर लेना चाह रहे हो उसके अमाउंट के ऊपर बात। 3 रुपए पीस वाला लिया तो 1000 पीस का हो गया 3000 रुपए। 8 वाला ले तो 8000, 10 वाला ले तो 10,000। 5000 में हो गया। 4 वाला हमारे पास में 4000 में हो जाएगा। जी जी डबल ट्रांजिस्टर का होता है जी। इसकी क्वालिटी हमारे पास में 7 रुपए से हमारे पास में 7 रुपए से। ये जम्बूड पीसी भी होता है जी। ये 7 रुपए में हमारे पास में। जी जी, और बाकी यानी कि ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्ट रहेगा। जी बिल्कुल, ऑल इंडिया आप हमारे से कहीं से भी माल मंगा सकते हो। ऑल इंडिया हमारे ट्रांसपोर्ट हमारे पास में सुविधा अवेलेबल है। आप कहीं भी माल मंगवा सकते हो। और जितने भी रेट है किस किस आर्टिकल के क्या क्या रेट रहने वाले सारे के सारे आप व्हाट्सएप पे बता दोगे। जी बिल्कुल, हम कैटलॉग हमारे व्हाट्सएप पे आपके पास पहुंच जाएगी। आप हमें हाय का मैसेज लिखेंगे व्हाट्सएप पे। जी, तो हमारी जो कैटलॉग आपके पास में पहुंच जाएगी। जी, और यानी कि पेमेंट का क्या मोड रहेगा? पेमेंट आपको वो अकाउंट में ही लगानी पड़ेगी। 50% पहले आपको देना पड़ेगा। 50% आपको माल डिस्पैच होने पे लगाना पड़ेगा। जी जी, और यानी कि पेटीएम, गूगल पे, फोन पे सभी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं। जी बिल्कुल, हम हमारे पास में हम सभी तरीके से पेमेंट एक्सेप्ट करते हैं। जी जी, तो बाकी आपको कॉल करे, व्हाट्सअप करे।